सर फाइनली इट्स हियर, कंग्रेचुलेशंस. एंड जैसा मैंने कहा, बहुत सारे इमोशंस हैं. व्हाट डू यू हैव टू से लुकिंग एट ऑल ऑफ देम? वेल, आई एम वेरी क्यूरियस टू नो व्हाट द प्रेस इज थिंकिंग, एंड आई एम श्योर कि आपके पास बहुत सवाल होंगे और मेरे पास कुछ जवाब हैं जो मैं देना चाहता हूं. तो वी कैन सून हो जाए तो यहां पे वी विल स्टार्ट विद द क्वेश्चन आंसर्स. बट बिफोर दैट, टू इनवाइट ऑन स्टेज द मैन जो कि यहां पे मतलब ऐसा, आई डोंट नो यार, मुझे थोड़ा गुस्सा आ गया उनके ऊपर. गिव इट अप फॉर अक्षय खन्ना, लेडीज एंड जेंटलमैन. ब्रिलियंट परफॉर्मर एंड वन ऑफ द कूलेस्ट एक्टर्स ऑफ द इंडस्ट्री. अक्षय, व्हाट डू यू हैव टू से? एज आई सेड, गुस्सा आ गया मुझे थोड़ा इस कैरेक्टर के ऊपर. डिडंट यू फील कि जो आपके फैंस हैं, बड़े बड़े हार्डकोर फैंस हैं, दे विल थिंक यार क्यों व्हाई वुड यू डू अ मूवी लाइक दिस इस इतने ग्रे शेड्स के साथ? आई थिंक पीपल विल enjoy the character. It's a character as in the promo it comes across as a little someone who's taking sides with somebody who's committed a crime, but that's the story. But as far as the character goes, I think people will enjoy it once they watch the film. But those eyes say a lot, huh? Matlab wo bhi saath saath bol rahi hai aur yahan pe bhi dikh raha hai wo mujhe. Akshay Khanna, ladies and gentlemen. And now to invite on stage, she's one of the coolest actresses hamari industry ki. She's one of the most hard working actresses. Give it up for Richa Chadda, ladies and gentlemen. And one more time, she's killed it over here. You've been vocal with your opinions, you know. आपने कभी ऐसा खुद को रोका नहीं है कुछ भी, जब आप बोलने पे आती हैं बोल डालती हैं. सो कहीं ना कहीं ये कुछ पर्सनल भी था इसमें, या इट वॉज जस्ट अ प्रोफेशनल तरीका टू यू नो वेंट इट आउट? आई डोंट नो. आई थिंक द डायरेक्टर वेरी नाइसली टैप्ड इनटू दैट सेंस ऑफ जस्टिस आई हैव, एंड आई वॉज एबल टू चैनल इट through this character. Rest, I think you should wait to watch the film. dekhenge tab pata lagega. Also, ladies and gentlemen, please put your hands together for this. Wo maine kaha na, hard hitting hai, to I think inko bhi pura credit jata hai. Meera Chopra, ladies and gentlemen, please give it up for her. Meera, we saw the thing pehle frame se aakhir tak. There was this thing ki we were getting goosebumps, and humko tha yaar hum isse cope up nahi kar pa rahe. How did you manage, you know, to get out of it? Oh, to get out of it, पहले तो मुझे ये नहीं पता था how to get into it, because it was a very difficult character to portray, and I had a completely different vision to it. So I think I will give all credit to Ajay sir, because he exactly knew what I had to do, and I did exactly the same. बाहर आने के लिए I would just say that when I finished the last schedule, I went home, or I was just quiet for like 4 or 5 days. I didn't know what had hit me. It was extremely emotional. It was extremely difficult. I couldn't get out of it. I had to make an effort. Bahut mushkil tha. Aapke liye mushkil tha? Bahut zyada mushkil tha. And then all I kept thinking was, I don't know how real rape victims, you know, they must be going through. Right. It's terrible. Right. It is. And jaisa maine kaha, aapke liye mushkil tha, lekin aapke samne jo the, jin par ye sare ilzam lag rahe the, unke liye bhi aasan nahi hoga, because he's such a cool person and bade acche insaan hai, lekin yahan pe isko portray kiya. Give it up for Rahul Bhatt, ladies and gentlemen. We've seen him isse pehle bhi, you know, portraying some of the most amazing characters on screen and living those characters. Sir, kaise? Dekhiye, character grey hai isliye maine grey t-shirt pehni hai aaj. So of course bahut hi difficult character tha portray karne ke liye, lekin mujhe lagta hai ki har character ki ek sachai hoti hai. और चाहे कितना भी बुरा हो, उसमें कुछ एक चीज होती है जिसमें डीप जाने की जरूरत थी. तो मुझे लगता है रोहन खुराना की भी सच्चाई है, जो आप फिल्म देखेंगे तो समझ में आ जाएगी. और ऐसे सब्जेक्ट को हैंडल करना उस सेंसिटिविटी के साथ, आई थिंक एंटायर मार्क्स गोज टू हमारे डायरेक्टर अजय साहब. So he has handled me very well. Talking about the emotions, आपके इस character के अंदर कितने सारे emotions चल रहे होंगे, उसको control कर पाना, फिर उसके साथ you know screen पे उसको दिखाना? मैं वो set पे आता था, वो सोचता था मैंने ये film क्यों की, मैं क्यों कर रहा हूँ ये, लेकिन कभी-कभी अपने आप को गालियाँ भी देता था, अरे यार यही करना था तुझे अब. But मुझे लगता है कि एक actor के लिए ये बहुत ही, फिर आज जब मैं ये trailer देखता हूँ या film, लोग जब film देखकर मुझे फोन करते हैं, और आई थिंक आई बी प्राउड ऑफ दिस फिल्म वन डे, कि ये कैरेक्टर मैंने निभाया और इसकी सच्चाई इसकी सामने लाई लोगों के. एंड आई थिंक इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट फिल्म एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्वर्सेशन दैट वी मस्ट हैव. यस, बिल्कुल. एंड नाउ लेडीज एंड जेंटलमैन, द मैन बिहाइंड ऑल दिस,
जिन्होंने इस सब को बैक किया है. गिव इट अप फॉर मिस्टर कुमार मंगत लेडीज एंड जेंटलमैन. इससे पहले भी कई सारी फिल्में हैं. कंटेंट ड्रिवन सिनेमा की जब हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं सर और उनकी पूरी टीम की बात जरूर होती है. सर, इससे पहले दृश्यम, रेड, ओमकारा, यू हैव गिवन अस सो मेनी सुपर डुपर हिट्स और वो फिल्में जो कि दिल पे छाप छोड़ गई. विद दिस सर, एक बड़ा ब्रेव अटेम्प्ट है सर, क्या कहेंगे? काफी सोचना पड़ा जब स्क्रिप्ट हमारे पास आई थी. हम पूरी टीम कम से कम 3 महीने तक इसके बारे में डिस्कस करते रहे कि इसको कैसे जस्टिफाई करें. हाँ? बहुत सारी चीजें, बहुत रिसर्च की अजय जी और हमने लॉयर से मिले. right. हाई कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के लॉयर से हमने पूरी डिस्कस की, पूरा लॉ देखा. right. और पूरा समझने के बाद जब हमको लगा कि ये एकदम करेक्ट हो गया है, दम इस पे आगे बढ़े हैं. right. और इसमें पूरी स्टार का अक्षय जी, सबने सबने जो मिलके पूरा सपोर्ट किया इस फिल्म में. और जिस तरह से ये फिल्म शेप हुई है, मुझे लगता है पब्लिक इसमें एंजॉय करेगी. जी. और जो कुछ चीजें ऐसी हैं जो लोगों को पता नहीं है लॉ के बारे में, इस फिल्म से पता चले. राइट. बहुत बहुत खूबसूरती के साथ वो स्क्रीन पे ट्रांसलेट हुआ है एंड आई एम श्योर यही है इस फिल्म की एक और खासियत. लेडीज एंड जेंटलमैन, प्रेजेंटिंग द कास्ट एंड क्रू ऑफ दिस मूवी सेक्शन 375. एंड या वी विल हैव अ क्विक फोटो ऑप, उसके बाद वी विल टेक द क्वेश्चंस. या जी, माइक ले लो. Good to go. जी. Thank you so much. जी. तो अब we'll take the questions. So and we start कहाँ से? Ladies first. Yeah, ladies first. जी. मेरा सवाल आपसे है. इस विषय पे तो बहुत सी पहले भी फिल्में बनी हैं, लेकिन अगर अक्षय खन्ना, ऋचा जी इस तरह के उम्दा कलाकार हों तो उनके साथ एक जिम्मेदारी बढ़ जाती है. मुझे लगता है कि अक्षय जी बिना मतलब स्क्रिप्ट पे पूरा जब तक नहीं कर ले तब तक वो अपना रोल ओके नहीं करते हैं. तो इसमें जैसा कि मंगत साहब ने भी बताया कि आप लोगों ने काफी रिसर्च किया हाई कोर्ट और यहाँ गए थे, तो इसमें सिनेमैटिक लिबर्टी भी कुछ ली गई है या फिर बिल्कुल जैसा आईपीसी है? और मैम, जो आईपीसी है वो खुद अपने आप में सेक्शन 375 है. और ये जो हादसा जो उस फिल्म में दिखाया गया अपने आप में इतना ड्रामेटिक है कि उसको ऊपर से कुछ सिनेमैटिक लिबर्टी लेने की कोई हमको जरूरत लगी नहीं. अपने आप में ही इतना वो पेचीदा और इंटरेस्टिंग था दैट वी स्टक टू व्हाट द लॉ सेज. वी वेंट टू द रिसर्च, वी लाइक कुमार जी सेड, वी मेट अ लॉट ऑफ लॉयर्स. और सबसे बड़ी बात ये थी कि हम बहुत ही अनबायस तरीके से इस फिल्म को प्रेजेंट करना चाहते थे. तो जो ऋचा का कैरेक्टर है, शी इज फाइटिंग lawfully for what she thinks is right. Akshay ji's character is fighting lawfully for what he thinks is right. तो इसमें सिर्फ फालतू का argument, drama बढ़ाने के लिए हमने ऐसा नहीं किया है. But because law को इतना हमने ध्यान से पढ़ा तो जो arguments हैं वो आपको बहुत fresh लगेंगे, बहुत पेचीदा लगेंगे. जो normally हम law की फिल्मों में rhetoric ज्यादा होता है, dialogue बाजी ज्यादा होती है, but इसमें मुद्दा है, हर एक argument में एक मुद्दा है. So that way we stayed very true. जी. हमें ये जो पेपर आप लोगों ने दिया, मैंने पूरी तरह से तो नहीं पढ़ा है, लेकिन इसमें क्या जो 375 है उसमें ब्रूटल रेप और रेप दोनों का एक एब्सोल्युटली सजा अलग अलग हो जाती है. जैसे अगर निर्भया का ले तो उसकी तो डेथ हो गई, वो गैंग रेप है और ब्रूटल है. तो जो इसमें अलग अलग सबसेक्शंस हैं, ओके, वो ये बताते हैं कि इफ इट इज मोर देन वन पर्सन तो क्या सजा है, इफ देयर इज फिजिकल असॉल्ट इन्वॉल्व, जैसे मारा गया निर्भया को या जो भी असॉल्ट उसके साथ, जितना खतरनाक असॉल्ट हुआ, दर्दनाक असॉल्ट हुआ, तो सजा बढ़ती जाती है. इन द एंड डेथ पेनल्टी है, विच इज व्हाट वाज गिवन टू आई थिंक 4 पीपल हु वर कन्विक्टेड ऑफ रेपिंग निर्भया. तो जैसे जैसे आपके क्राइम का ग्रूसमनेस बढ़ती जाती है, सजा बढ़ती जाती है. ओके, थैंक यू. एक्सेप्ट फॉर द जुवेनाइल, एक हम सबको मालूम है कि एक लड़का 17 साल का था जब तक केस चल रहा था, वो 18 का हो गया, लेकिन फिर भी बिकॉज लॉ डिमांडेड दैट ही बी ट्राइड एज अ जुवेनाइल, उसको 3 महीने के बाद छोड़ दिया गया. दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द पॉइंट्स ऑफ द फिल्म रेजेस. तो वाज जस्टिस डन और नॉट,
बिकॉज लॉ कहता है कि इसको छोड़ दो, बट पूरी कंट्री चाहती थी कि इसको भी दूसरों के साथ फांसी दो. तो क्या जस्टिस हुआ, क्या लॉ फॉलो किया गया? लॉ फॉलो किया गया, बट वॉज जस्टिस डन? सबका अपना अपना ओपिनियन हो सकता है. दिस इज हीना कुमावत फ्रॉम आवाज.com. अभी हमने देखा और उन्होंने भी बात की कि इस पेपर में बहुत सारी चीज़ें डिटेल में हैं. हम सेक्स एजुकेशन की बात करते हैं और हमें लगता है कि छोटी उम्र से ही बच्चों को इस बात की जानकारी या बताना चाहिए. तो आपको क्या लगता है कि इस तरह की चीज़ें सेक्शन जो है बहुत इम्पॉर्टेंट है, इनको स्कूल एजुकेशन से ही भले ही हायर स्टडीज से इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए ताकि लड़कियों में भी अवेयरनेस हो कि क्या है ये सेक्शन? आई थिंक सेक्स एजुकेशन अपने आप में बहुत ज़रूरी चीज़ है और आई डोंट थिंक एनीबडी विल डिसएग्री कि अब जब से डेटा फ्री हुआ है यू हियर ऑफ दीज केसेस के जुवेनाइल्स ने गैंग रेप करके वीडियो अपलोड कर दिया. रेप वीडियोज़ आर वेरी पॉपुलर ऑन पॉर्न साइट्स. सो इन द एब्सेंस ऑफ सेक्स एजुकेशन यंग बॉयज़ यंग गर्ल्स विल टर्न टू पोर्नोग्राफी फॉर सेक्स एजुकेशन. That is such a skewed way of looking at the world. That is so wrong at a very base level. Is cheez ko rectify karne ke liye, it's all the more important to have a discussion, whether at home, agar aap comfortable nahi hai apne bachcho to school mein baat kijiye. Mere school mein tha sex education and it really helped. We had a great relationship with between boys and girls. It was a co-ed school. और बहुत फर्क पड़ता है आपकी ओवरऑल लाइफ और अपब्रिंगिंग पे. तो ये ज़रूरी है. मुझे ये नहीं पता कि कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाने की ज़रूरत है या नहीं, क्योंकि वो लॉयर्स पढ़ते ही हैं. पर ये तो बहुत बेसिक बात है कि रेप या मॉलेस्ट या असॉल्ट करना गलत है और ये सब जानते हैं. पर बावजूद इसके जो लोग करते हैं उनके दिमाग में भी कुछ एक मतलब ऐसे क्रिमिनल बेंट ऑफ माइंड, एक प्रवृत्ति होती है. उस चीज़ को एड्रेस करने के लिए आई थिंक सेक्स एजुकेशन इज़ वेरी एसेंशियल. Also, not only in school, ma'am, I think even in the house, because there are a lot of cases where girls are being molested by their own relatives and people who are known to them. In fact, 98% of the cases are those jahan pe jo molester tha ya assault karne wala tha, victim ka janne wala tha. To wo ghar pe bhi, I think, the conversation bahut zaruri, ladkon ke saath bhi, ladkiyon ke saath bhi. Ke they should know the signs, they should know how to report abuse, they should be able to recognize abuse and not fear ke relative hai ya koi bhi hai jo. इस फिल्म ये आने के ये स्क्रिप्ट आने से पहले आप लोग जानते थे कि सेक्शन 375 क्या है? फ्रैंकली मैं नहीं जानता था. तो आई व्हेन आई गॉट द स्क्रिप्ट आई रेड अबाउट इट एंड दैट्स हाउ माय एजुकेशन स्टार्टेड. आई डिड नॉट नो. ऋचा यू, अक्षय आप? एग्जैक्टली रेप का होता है 375, मर्डर का होता है ये नंबर, किसी और क्राइम का वो नहीं मालूम था, लेकिन रेप का लॉ है वो तो सब जानते ही हैं. आई थिंक इस साल अब क्या होगा ना, आर्टिकल 15, 420, 377, 375, ये सब अब सिनेमा एजुकेशन का काम करेगी. तो जो नहीं भी जानता होगा उसको धीरे धीरे पता चल जाएगा. अच्छा, इस सेक्शन में मी टू भी आता है जो इतना बवाल मचा पिछले दिनों. We have not categorically, you know, tried to target that movement because no movement should be, you know, judged. राइट नाउ इज जस्ट यू नो अभी इंडिया में वो अभी एक परचम पे नहीं पहुंची है, वो कहीं पहुंच रही है तो हमने उसको नहीं छेड़ा है. ठीक है, द केस माइट सीम सिमिलर टू यू कि एक फिल्म डायरेक्टर है जिसने अपने एक जूनियर असिस्टेंट के साथ एलिजिडली रेप किया है एंड द क्रक्स ऑफ द स्टोरी इज फाइंडिंग आउट द ट्रूथ एंड ट्रूथ इज अ फेमस सेइंग एज यूजुअल लाइज समवेयर इन द मिडल. So the film does not take any sides, neither the girls or the boys. It's completely unbiased view. And when both are right and you cannot decide the case, then what does law tell you to do and how do you tackle that? So that is the central question that the film asks. इतना मैं स्ट्रैटेजाइज नहीं करती और मुझे नहीं लगता कोई भी इतना सोचता है. एक्चुअली अच्छी स्क्रिप्ट्स,
are so few and far between that when you get a good script, aapko apne aap ek lalach hota hai. Aur jab maine, or everybody on the stage is somebody I wanted to work with and I'm very fond of and I deeply admire. So, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी मेरे लिए. और जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी तो मुझे ऐसा, देखिए मेरे सारे कैरेक्टर काफ़ी अतरंगी होते हैं, कभी डॉन होते हैं, कभी गाली बकने वाले, कभी रुआसी. मतलब ये मुझे पहली बार लगा थोड़ा नॉर्मल है, मतलब सिर्फ एक लॉयर है, कोई पिंप या ड्रग डीलर नहीं है या गाली देने वाली लड़की नहीं. तो आई वॉज एक्साइटेड अबाउट दैट ऑल्सो. और जहाँ तक एक किरदार का सवाल है, मैं नहीं, कोई भी लड़की इसके साथ रिलेट करेगी. व्हाई डू फाइट सो अग्रेसिवली फॉर समथिंग यू बिलीव इन इन इज रॉन्ग, समथिंग यू बिलीव इज राइट. क्योंकि एज अ वुमन यू कैन रेजोनेट कि हम आए दिन पेपर में पढ़ते हैं, वी ऑल हैव एक्सपीरियंसेस ऑफ हरासमेंट. तो वो जो चीज़ है ना, वो एक एंगर और एक एक ज़्यादा जोश देती है. मेरा एक बात तो मेरा सेट पर ब्रेक डाउन भी हो गया था, क्योंकि पता नहीं डायलॉग बोलते बोलते एक चीज मुझे ऐसे छू गई कि मुझसे आगे बोला ही नहीं गया. देन अजय एंड दे आर सो नाइस, इन्होंने अर्ली लंच ब्रेक, यार जाओ खाना खा लो. तो मैं रो धो के आराम से, व्हेन आई वाज रिलैक्स्ड आई केम बैक इनटू द सीन. बट इट वेरी चैलेंजिंग रोल. और मैं इसमें, मुझे इस फिल्म में, इस सब्जेक्ट में और अपने किरदार में यकीन है. अजय सर, आपके सामने विकास फाउंडेशन. जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, और हमने देखा भी इस अभी जब ट्रेलर हम लोग देख रहे थे, तो उसमें दूसरा पहलू हम लोगों ने जो देखा वो ये कि कभी कभी इस सेक्शन को जो है वो ढाल भी महिला कभी कभी बना लेती हैं, जो सही नहीं होता. उस तो उस एंगल को भी सर कितना आपने इस फिल्म में दिखाया है, और क्या उसका सुझाव क्या है, एक सवाल ये है. और दूसरा फिर मैं जी वो भी अभी पूछ लीजिए. दूसरा सर थोड़ा फिल्म से अलग है, इसलिए पहले देखिए. इन द वर्ल्ड ऑफ लिटिगेशन इट्स वेरी डिफिकल्ट टू से कि कौन आदमी एग्जैक्टली सच बोल रहा है, कौन आदमी एग्जैक्टली गलत बोल रहा है. लाइक ये वेरी राइटली सेड कि सच कभी पूरा सफ़ेद नहीं होता और झूठ कभी पूरा काला नहीं होता. शायद इसीलिए लॉयर्स काला और सफ़ेद दोनों पहनते हैं, ठीक है, बिकॉज उनको भी थोड़ा पैंथरेबाजी करनी पड़ती है. बट द जोक्स असाइड, दे हैव डेफिनेटली बीन केसेस दैट हैव कम टू लाइट वेयर अ वुमन हैज यूज्ड दिस एज अ वेपन, एंड बट द मेजॉरिटी ऑफ केसेस यू नो आर नॉट दैट. ओके, दैट इज व्हाई द लॉज, स्पेशली आफ्टर द निर्भया इंसिडेंट इन 2013, द क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट केम एंड लॉट ऑफ चेंजेस वर मेड टू द लॉ which were very strong to protect the women. Now there is a, whenever you do something like that to protect one side, there always is a small possibility that the other side might misuse it. That's, you just have to live with that damage. That's collateral damage. तो उतना ही है. जी, और दूसरा सवाल अक्षय सर आपसे भी है और अरिशा आपसे भी. हम अब देख रहे हैं कि जो अभी इस वक्त हालात ऐसे हैं कि जो हमारा पड़ोसी मुल्क है वहाँ हिंदुस्तानी फिल्मों को जो है वो बैन कर दिया गया है, लेकिन अभी देखा गया कि कुछ सिंगर जो हैं वहाँ परफॉर्म करके आए हैं, उनको लेकर सवाल उठा है. तो क्या रिएक्शन, एक अगर खाली रिएक्शन आप लोग दे पाएं, क्या क्या कितना सही लगता है कि जब पड़ोसी मुल्क बैन करता है और उसके बावजूद सिंगर वहां पर जाते हैं और परफॉर्म कर कर आते हैं? देखिए मेरा बिल्कुल अलग पॉइंट ऑफ व्यू है. मुझे लगता है आर्टिस्ट जो होते हैं वो प्यार की बात करते हैं, अमन की बात करते हैं. हमारा एक कॉमन कल्चर है, मैं पंजाबी हूँ, बुल्ले शाह हम इस तरफ भी गाते हैं उस तरफ भी गाते हैं. मुझे लगता है आर्टिस्ट को बैन करते हैं लोग इसलिए क्योंकि आर्टिस्ट दोस्ती करवा सकते हैं दोस्त. उसकी वजह कुछ और है. कॉन्फ्लिक्ट खत्म करने के लिए यू हैव टू स्टॉप सीइंग, यू नो यू हैव टू सी द अदर साइड इज ह्यूमन. तो सबसे बड़ा पहला विक्टिम जो होता है कॉन्फ्लिक्ट का, वो आर्ट और ह्यूमैनिटी होती है. देखिए ना, क्रिकेट है, गाने हैं, ये सारी चीजें, जब लॉ, टेररिज्म, अटैक, सिटीजंस आपस में मुझे लगता है अमन और शांति चाहते हैं, इट्स ऑलवेज एंटी सोशल एलिमेंट्स, टेररिस्ट्स, ईवल माइंडेड पीपल जो ऐसे केओस को क्रिएट करते हैं. तो मैं इस पर, मेरा कोई स्टैंड नहीं है. मुझे लगता है हालात है, वो हवा का रुख बदलेगा तो हालात भी बदल जाएंगे, मुझे ऐसा लगता है. मुझे हमेशा लगता है कि आर्टिस्ट अपने दिल से गाना गाते हैं, फिल्म बनाते हैं, पोइट्री लिखते हैं. हम कहाँ किसी से दंगे फसाद की बात करते हैं, आर्टिस्ट तो सिर्फ प्यार की बात करते हैं. अक्षय सर आप भी अगर रिएक्शन दें इस पर. तो
ये तो पॉलिटिक्स है, हम इस पे ऊपर क्या हम बोले. सो आई थिंक दैट्स सेइंग अ लॉट. हाय रिचा, हाय अक्षय, दिस इज रवि. मैं एक्टर्स से पूछना चाहूंगी कि ये जो बॉलीवुड में मी टू का जो ये चला हुआ है, तो काफी एक्टर्स और एक्ट्रेसेस हैं जो जिन पे अक्यूज्ड है मी टू के, उनके साथ काम नहीं कर रही है. जैसे कि हाल ही में दीपिका पादुकोण ने मना कर दिया लव रंजन के साथ फिल्म करने से. तो आप लोग का इस पे क्या टेक है और आपने इसके बारे में क्या सोचा है कि क्या आप कंफर्टेबल होंगे इनके साथ काम करने के लिए या नहीं? हर केस अलग अलग होता है, एवरी केस इज डिफरेंट. केस के ऊपर जाना चाहिए. ज़्यादातर जब आप किसी के साथ काम करें एज अ डायरेक्टर, एज अ कोस्टा, तो काफ़ी हद तक आप एक दूसरे को मतलब दोस्ती हो जाती है, एक दूसरे को समझते हैं. तो यू अंडरस्टैंड अ पर्सन, यू अंडरस्टैंड कि ये बंदा या ये औरत इस चीज़ का केपेबल है कि नहीं है. तो आई सपोज एवरी पर्सन विल take their own decision at that particular time. Aisa generalize nahi kiya ja sakta hai. And one thing I want to say to this, like, you know, just put imagine hypothetically speaking, the organization where you work for, anybody else works for, one of the sort of senior guys is accused of a Me Too. All right, so would you stop working for that organization? It's your job, right? Would you stop working? I put the question to you. So it's very difficult, right? You would not. So सर पर मैं मतलब मीडिया भी जाती है ना मीटियो अक्यूज्ड की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में. मैं माइक उस तरफ भी टर्न करूं तो आपको अपने किरदार पे झांकना पड़ेगा. बात यह है कि जब तक लीगली गिल्टी इनोसेंट प्रूव नहीं होता, मीडिया में ट्रायल चलाना, ट्विटर पे ट्रायल चलाना अलग बात है. मैं उन केसेस की बात कर रही हूं जहां एक या दो एलिगेशंस है, उनकी बात नहीं करी जहां 19-20 लोग सामने आए हैं. दैट द वॉल्यूम ऑफ द पीपल हु आर सर्वाइवर स्पीक्स फॉर इटसेल्फ. पर ये एक सोशल प्रॉब्लम है, हम सबको इसे एड्रेस करना होगा. और दूसरी बात ये है कि ऑनलाइन लिंच मॉब बना के किसी का करियर ठप कराना, अगर किसी पे एलिगेशन लगी है, आप जितना भी चाहो वो मुरझा के मर तो नहीं जाएगा ना, वो जिंदा रहेगा. उस चीज को कैसे एड्रेस करें, इट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड. जनरल रूल नहीं हो सकता. आई थिंक आई वुड अग्री टू हर. आई वुड नॉट जज एनीबडी जस्ट बिकॉज ही इज बीन अक्यूज्ड. कोर्ट ऑफ लॉ है हमारा जज करने के लिए हु इज राइट एंड हु इज रॉन्ग. तो जब उन्होंने जब वो अक्यूज्ड को बोलेंगे ही इज गिल्टी, देन वी ऑल हैव समथिंग टू से और टॉक अबाउट. बट व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ, we don't know what is true and what's not. The entire Twitter trolling which happens on accused and people putting anonymous post, it's just not right. And people are suffering. I mean, they are really suffering in their careers. So I think that's wrong. I think we have court to decide this and we should just leave it to them. We should trust our courts, our justice system.